इस वाले वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे और इंस्टॉल करेंगे किंगस्टन A400 240 GB SSD को अपने लैपटॉप में। तो पैकेज मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है और पैकेज में हमें सिर्फ और सिर्फ SSD मिलता है। और इसके फीचर्स के बारे में भी बात करेंगे। तो पैकेज आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये बताया गया है कि 10 टाइम्स फास्टर है जो 7200 RPM वाले नॉर्मल हार्ड डिस्क होते हैं। स्पेस यहाँ पे 240 GB का आपको मिलेगा। मॉडल नंबर यहाँ पे A400 है और इसके साथ में आपको 3 साल का वारंटी मिल जाएगा। तो 3 साल तक आप इसको सर्विस वगैरह करवा सकते हैं किंगस्टन के सर्विस सेंटर में जाके। और ये SATA 3 को सपोर्ट करता है, मतलब कि अगर आपके लैपटॉप में SATA 3 सपोर्टेड है तो आपको मैक्सिमम स्पीड्स इससे मिलने वाले हैं रीड और राइट का। प्राइसिंग की बात कर लेते हैं तो पीछे यहाँ पे पैकेज के ऊपर प्राइस मेंशन किया हुआ है 6500 रुपीज़ का, लेकिन मैंने इसे सेल के टाइम पे फ्लिपकार्ट से लिया है 2400 रुपीज़ का। जो करंट प्राइसिंग है वो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, मैंने लिंक दिया हुआ है। और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ इसके एक कंपटीटर की तो वो है WD ग्रीन। WD ग्रीन मैंने चूज़ करा था, लेकिन WD ग्रीन का मतलब कि मेरे लोकेलिटी के करीब में कोई सर्विस सेंटर नहीं था, इसलिए मैंने किंगस्टन को चूज़ करा ताकि मुझे सर्विस अच्छी तरीके से मिल पाए। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे पीछे आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे कुछ इसके मॉडल नंबर्स वगैरह लिखे हैं और यहाँ पे आपको मिल जाएगा SATA पोर्ट। यहाँ से आप इसे कनेक्ट कर पाएंगे अपने लैपटॉप में, नहीं तो अपने डेस्कटॉप कंप्यूटर में। इसके अलावा अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हैं एज ए एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव तो आप एक केसिंग खरीद सकते हैं और में लगा के आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे स्क्रूज़ लगाने के लिए होल्स दिए गए हैं, लेकिन पैकेज के अंदर हमें कोई भी स्क्रूज़ नहीं मिलता है। तो आपको आपके पुराने हार्ड डिस्क से स्क्रूज़ निकाल करके इसमें यूज़ करके माउंट करना पड़ेगा अपने लैपटॉप में, नहीं तो अपने डेस्कटॉप की केसिंग के अंदर। और अगर मैं बात करूँ इसकी क्वालिटी की तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे लगा मुझे। यहाँ पे एलुमिनियम का कंस्ट्रक्शन है और काफ़ी यहाँ पे सॉलिड लगता है। और इसकी वेट की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लाइट वेट है। हालांकि मतलब ऐसा लग ही नहीं रहा है कि मैंने कुछ यहाँ पे हाथ में कोई SSD को पकड़ा हुआ है, HDD को पकड़ा हुआ है, ऐसा नहीं लग रहा है क्योंकि ये SSD है। और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लाइट वेट है एल्यूमिनियम के वजह से, और ज़्यादा यहाँ पे मैकेनिकल कंपोनेंट तो नहीं होते हैं SSD के अंदर, इसी वजह से ये लाइट वेट है। तो मैं इसे डायरेक्टली अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करने वाला हूँ। और मेरे पास में जो लैपटॉप है वो HP का है। तो इस वाले HP के AC सीरीज़ के लैपटॉप में मैं इसे इंस्टॉल करने वाला हूँ। और जितने भी HP के AC सीरीज़ के लैपटॉप होते हैं उनमें आपको बैक पैनल ओपन करना पड़ता है कोई भी अपग्रेड करने के लिए, चाहे वो रैम हो या फिर SSD हो। तो पूरा का पूरा बैक पैनल यहाँ पे ओपन करना पड़ेगा। तो इस वाले पार्ट को मैं यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो बैक पैनल मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है और यहाँ पे सभी कंपोनेंट आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो पहले ड्राइव मेरा लगा हुआ था वो 5400 RPM का नॉर्मल मैकेनिकल हार्ड ड्राइव था 1 TB का। तो इसको मैं निकाल करके यहाँ पे SSD इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो ये यहाँ पे स्क्रूज़ से लगे हुए हैं, तो स्क्रूज़ को सबसे पहले निकालना है। सबसे पहले तो जहाँ पे मदरबोर्ड में कनेक्टेड है उसको मैं यहाँ पर से निकाल लेता हूँ और फिर सभी के सभी स्क्रूज़ को मैं यहाँ पे निकालने वाला हूँ एक एक करके। और यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फ्रेजाइल होता है लैपटॉप के इंटरनल पार्ट्स, तो यहाँ पे कुछ भी डैमेज ना हो जाए इस तरह से आपको थोड़ा सा ध्यान में काम करना है। तो स्क्रूज़ को मैं एक एक करके निकाल लेता हूँ। यहाँ पे एक और स्क्रू है। तो अगर आप अपने मेन हार्ड ड्राइव को रिप्लेस करना नहीं चाहते हैं तो आप अपना DVD राइटर निकाल सकते हैं। और DVD राइटर को निकालने के बाद में उसका एक कैडी आता है जिसके अंदर आप HDD लगा सकते हैं। तो मैं अपना DVD राइटर यूज़ करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे केसिंग का यूज़ नहीं करने वाला हूँ। और ये मेरा 1 TB का हार्ड ड्राइव है, इसको मैं बाद में केसिंग लगा के यूज़ करने वाला हूँ। और इसमें से कुछ कंपोनेंट मुझे चाहिए होंगे SSD को इंस्टॉल करने के लिए। सबसे पहले तो इस वाले कनेक्टर की हमें ज़रूरत है। ये वाला कनेक्टर जो है ये SATA 3 पोर्ट से, मतलब कि SATA पोर्ट से अपने मदरबोर्ड में कनेक्ट करने के लिए है। तो इस वाले कंपोनेंट की हमें ज़रूरत पड़ेगी अपने SSD को लगाने के लिए। तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे मिलता है, इसे मैं फ़िलहाल साइड में रख देता हूँ। और इसके अलावा ये जो होल्डर्स हैं जो SSD को अपनी जगह पे पकड़ के रखता है, इसको भी मुझे ओपन करना पड़ेगा। तो 4 स्क्रूज़ हैं यहाँ पे, सबको मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ और फिर इनको SSD में लगा करके SSD को यहाँ पे लैपटॉप में लगाने वाला हूँ। और इन स्क्रूज़ को आप ऑर्गेनाइज रखिए क्योंकि ये छोटे साइज़ के स्क्रू हैं, तो ये सेम स्क्रूज़ नहीं हैं जो लैपटॉप के बैक पैनल में आते हैं। तो एक एक करके मैं इन सभी स्क्रूज़ को निकाल लेता हूँ।
ये जो मेटल केज आप देख रहे हैं इसको मैं यूज़ करने वाला हूँ एसएसडी के ऊपर, और ये इस साइड में भी एक है, इसको भी मैं यहाँ पर से निकाल लेता हूँ। पहले तो आप अपने एसएसडी के साथ में इसको मैच करके देख लीजिए कि कौन सा होल्डर किस साइड में लगाना है, क्योंकि बाद में फिर ये आपके लैपटॉप में फिट नहीं होगा अगर आप अलग अलग जगह पे इस वाले होल्डर्स को लगा देंगे। तो ये वाला जो होल्डर है इस साइड में लगेगा। तो यहाँ पे डायरेक्टली मैं इसको स्क्रूज से टाइट कर देता हूँ। यहाँ पे ये वाला स्क्रू जो है लगेगा, यहाँ पे होल्स में आप इसे मैच कर लीजिए और फिर स्क्रू को लगा के यहाँ पे टाइट करना है। और यहाँ पे कुछ मार्किंग्स भी दिए हुए हैं जिससे कि आपको रेफरेंस मिल जाएगा कि कहाँ पे किस तरीके से स्क्रूज को लगाना है। और इस वाले होल्डर को हमको इस साइड में लगाना है इस तरीके से। तो इसको ठीक तरीके से अलाइन करना ज़रूरी है, क्योंकि इसको अगर आप ठीक तरीके से अलाइन नहीं करेंगे तो ये मदरबोर्ड में जो लैपटॉप का केसिंग है वहाँ पे ठीक तरीके से फिट नहीं हो पाएगा। तो फाइनली सभी स्क्रूज़ को मैंने यहाँ पे लगा लिया है, अच्छे से टाइट भी कर लिया है। और अभी इस वाले होल्डर को मैं लगाने वाला हूँ इस वाले साटा पोर्ट में, ताकि मैं इसे अपने लैपटॉप के मदरबोर्ड के साथ में कनेक्ट कर पाऊँ। तो यहाँ पर भी आप सेम तरीके से अलाइन कीजिए और फिर इसको धीरे से प्रेस कीजिए, ये यहाँ पे लग जाएगा। ओके, तो ये यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अभी इसे हम अपने लैपटॉप के साथ में कनेक्ट करेंगे। तो पहले तो आप इसको अपने मदरबोर्ड के साथ में कनेक्ट कर दीजिए, जहाँ से ये पावर से कनेक्ट होता है और डेटा से कनेक्ट होता है यहाँ पर से। और फिर इनके जो स्क्रूज़ हैं वो स्क्रूज़ को आप टाइट कर दीजिए। बहुत ज़्यादा आपको टाइट नहीं करना है। पहले तो सभी स्क्रूज़ को आप अपने अपने जगह पे एक जगह पे लगा लीजिए, फिर एक साथ सभी स्क्रूज़ को टाइट करना है। तो सभी के सभी स्क्रूज़ को मैंने यहाँ पे लगा लिया है और इनको भी अच्छे से टाइट कर लेते हैं एक एक करके। और इसके बाद में मैं इसके अंदर विंडोज़ को इंस्टॉल करने वाला हूँ, क्योंकि ये पूरा एकदम ब्लैंक हार्ड डिस्क है, अभी एसएसडी है। और इस वाले हार्ड डिस्क को मैं रख देता हूँ बाद में यूज़ करने के लिए। अभी ये कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं इसका जो बैक पैनल है वो यहाँ पे लगाने वाला हूँ और फिर इसमें विंडोज़ इंस्टॉल करने वाले हैं। तो जो पहला चीज़ मैंने नोटिस करा है वो है कि विंडोज़ यहाँ पे काफ़ी जल्दी इंस्टॉल हो जाता है। ऑलमोस्ट 15 मिनट्स लगे मुझे यहाँ पे विंडोज़ को इंस्टॉल करने में। अभी फ़िलहाल थोड़ा सा टाइम बाकी है, यहाँ पे विंडोज़ कम्प्लीटली इंस्टॉल नहीं हुआ है। अभी डिवाइसेस रेडी होना और ड्राइवर्स इंस्टॉल होना बाकी है। फिर हम ट्राई करेंगे में कितना ज़्यादा वक्त यहाँ पे लग जाता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। गेटिंग डिवाइसेस रेडी यहाँ पे आ रहा है। और एसएसडी इंस्टॉल करने के बाद में बूटअप स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाता है। इसके अलावा ऐप ओपनिंग स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मिलता है। तो ये बस होने वाला है कंप्लीट और इसके बाद में हम चेक करेंगे कि बूटअप स्पीड कितना ज़्यादा फास्ट हो चुका है। ओके, तो फाइनली ये यहाँ पे हो चुका है कंप्लीट। और अभी मैं यहाँ पे पावर बटन को प्रेस करने वाला हूँ। 3, 2, 1। जैसे कि आप देख सकते हैं विंडोज़ यहाँ पे काफ़ी जल्दी यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे स्टार्टअप स्क्रीन पे आने के बाद आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं इसको, थोड़ा सा भी यहाँ पे वेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र को ओपन करके देख लेता हूँ। तो ये भी काफ़ी जल्दी यहाँ पे ओपन होने लगा है। तो इस तरीके से आप अपना लैपटॉप का HDD को रिप्लेस कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे शट डाउन करके भी देख लेता हूँ कि कितना जल्दी यहाँ पे शट डाउन हो जाता है लैपटॉप। तो ये भी काफ़ी जल्दी शट डाउन हो जाता है। और मैंने इसका स्पीड टेस्ट करा था क्रिस्टल डिस्क मार्क सॉफ्टवेयर को यूज़ करके। तो रीड और राइट की जो स्पीड्स है वो कुछ इस तरीके से मुझे मिले हैं। जो रीड स्पीड है वो मैक्सिमम 560 Mbps का और जो राइट स्पीड है वो 489 Mbps का मिला है।
और मेरे जो पिछले वाला हार्ड डिस्क था 5400 RPM का, उसमें ऑलमोस्ट 80 to 90 MBPS का स्पीड मिलता था रीड और राइट का। तो ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे इम्प्रूवमेंट मुझे देखने को मिला है। तो ये काफ़ी ज़्यादा काम में आने वाला है वीडियो एडिटिंग के टाइम पे, और साथ ही साथ अगर आप एप्लीकेशंस ओपन करते हैं तो वो भी काफ़ी जल्दी फास्ट हो जाता है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और इस वाले वीडियो को लाइक ज़रूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, गुड बाय। मैं आपसे मिलता हूँ ऐसे ही किसी आने वाले एक और वीडियो में।